अस्सलामुअलैकुम। मैं गला ख़राब, रेशा और खड़ जैसे बीमारी या और ठंड जिस मुर्गे को लगी हुई हो उसका सेकंड पार्ट लेकर हाजिर हो गया हूँ। अगर किसी ने अभी तक पहला पार्ट नहीं देखा जाके पहले वो देखे और फिर ये वीडियो देखे। और आपने देखे होंगे कि मेरे चंद चूजे और बड़े परिंदे थोड़े ढीले खड़े होंगे और उनको मैं ये वाली देसी दवा दे दूंगा और आपको मैं दिखाऊंगा कि मेरा मुर्गा पहले कैसे था। और आप माशाल्लाह से देख रहे हैं कि बिल्कुल फिट खड़ा है और साथ में मैं वीडियो भी अटैच करता हूं और आपको दिखाता हूं। खाता पीता माशाल्लाह से बिल्कुल फिट था, मतलब ठंड लगी हुई थी और लड़ाई की वजह से थोड़ा सा इकट्ठा होकर खड़े हो जाता था। देख लिया है आपने क्या। और चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। अगर आपका बड़ा मुर्गा है तो ये चार चीज़ें हैं। एक काली मिर्च का पाउडर है, एक चुटकी ले लेनी है या 4-5 दाने काली मिर्च के ले लेने हैं। और ये गुड़ का टुकड़ा देख रहे हैं, एक इतना सा गुड़ का टुकड़ा हो और 4 लौंग के फूल ले लेने हैं। बेशक डंडियाँ नहीं डालनी और फूल डाल देना है। और एक बड़ी इलायची। और मेरे काफ़ी सारे बाल ढीले थे वो भी, उनके लिए भी बना रहा हूँ। और ये अगर आपका बड़ा मुर्गा है तो उसके लिए ये चीज़ इतनी सी मकदार हो। पूरी गोली रात को बंद करने के टाइम खिला देनी है। और मेरे साथ कोई है नहीं इसलिए ये पीस कर आपको दिखाता हूँ। जब पीस लेंगे तो फिर ऐसी गोली बन जाएगी। ये मैंने जो आपको तमाम मटेरियल दिखाया था उसकी बनाई है। मुझे लगता है गुड़ थोड़ा हो गया, कुछ नहीं होता, फिर भी बेहतर है। और अगर जो तरीके का जो पहले चार चार चीज़ें दिखाई हैं वो एक बड़े मुर्गे के लिए, अगर आपका उससे छोटा है तो हाफ हाफ कर सकते हैं, कुछ नहीं होता। ये मतलब हीट देगी और उसका गल ठंड भी दूर करेगी। ज़्यादातर तो ठंड की वजह से गला ख़राब होता है और खड़खड़ की आवाज़ आती है और ठंड बिल्कुल दूर हो जाएगी। अब जाते हैं और अपने परिंदों को खिलाते हैं। आखिरी बार जाके अपने परिंदों का शो करवाते हैं आपको। ये रहे हमारे परिंदे और आखिरी बार जाते हुए इनका शो करते जाएं। और हमारे चैनल को कर ले ज़रूर सब्सक्राइब और माशाल्लाह से ज़रूर पढ़ना है हमारे परिंदों को देखकर, ताकि हमारे परिंदे हर नज़र से बचे रहें। और ये माशाल्लाह से बहुत ही प्यारा मुर्गा है। ये मेरा मुर्गा नहीं है, दोस्त का आया हुआ है। उसके घर 2 पट्ठे थे, एक सिंधी पट्ठा था, लाड़ लाड़ के बीमार हो गए थे ना, इसलिए उसने क्या ये अपने पास करा ले। इसने मुझे भी जलील किया हुआ है समझो। मेरे छोटे पट्ठों को मारता है क्योंकि उनसे बड़ा है ना, इसलिए। माशाल्लाह से वैसे बहुत ही प्यारा है, बहुत ही छोटा नोक का और मजबूत नोक का, जैसे मियाँ वाली ब्रीड वालों का होता है मुर्गों का। हमें दे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़। और हमारे चैनल को कर लें ज़रूर सब्सक्राइब ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे।